इसलिए यहाँ पे सामने भाई तेरे बाल आ रहे हैं यार, आपके राइट कल तो बाल कटवा के सगला हो गया था भाई। दीदी जी सेंटर, दीदी जी इस साइड बहुत दिनों के बाद आई वुड से सालों के बाद एक्चुअली मैं कोई अवार्ड फंक्शन अटेंड कर रही हूँ। आई थिंक लास्ट जब उड़ान करी थी तब अटेंड किया था, एंड नाउ आई थिंक आफ्टर बिग बॉस दिस इज फर्स्ट लाइक इवेंट दैट आई एम यू नो अटेंडिंग, सो इट्स ग्रेट, यू नो आई एम लुकिंग फॉरवर्ड। एब्सोल्युटली गॉर्जियस इन दिस, थैंक यू। योर लुक इज डिफरेंट, सो टेल अस समथिंग अबाउट योर लुक। So this look like kind of, you know, says about myself because I love dressing up in Indo-Western. Indo-Western is something that I like to wear. So yeah, outfit is pretty much about that. Like it's Indo and Western, and yeah, that's about it. So yeah, you are here. You have been nominated for something. Yeah, but you know what? It's very embarrassing that I don't remember what I'm nominated for. But I think I'm nominated for, I think, versatile actor or something. Yeah, something in that. So yeah. And of course, if you are your big boss, ko kitna kar rahe ho follow aane ke baad? Definitely kar rahi hu, but you know, honestly, har ek episode nahi dekh pa rahi. But definitely, I'm watching the episodes, and I think they're looking better than before because now there is a lot of clarity. Ki kaun kiske saath hai, kaun kya pasand karta hai, kisko na pasand karta hai. So you know, as an audience, bhi ab zyada maza aa raha hai dekhne. Okay, ma'am. So how life has changed you after Big Boss? You know, the change is right here. You know, I have so many people now to talk to you know, just, you know, I just have so many people now. And, you know, it's nice to be loved and it's nice to be, you know, recognized. So I think it's a great feeling. Definitely, bahut si cheeze professionally, personally changed hui hai and the change is for better. Okay, so after you getting nominated, there were many hashtag bring back Vidhi Pandya, bring back Vidhi Pandya. So how does it feel? It feels good, like, you know, किसको प्यार नहीं पसंद है, एंड आई फील दैट कि मैंने बहुत ही छोटी सी जर्नी में बहुत ज़्यादा प्यार मुझे मिल गया। आई थिंक गॉड हैज़ बीन काइंड, ऑडियंस हैज़ बीन काइंड, सो आई एम एक्सट्रीमली ग्रेटफुल कि उन्होंने एक्चुअली मुझे एक्सेप्ट किया। दे लव्ड मी फॉर हु आई एम एंड आई विल फॉरएवर फॉरएवर बी ग्रेटफुल फॉर दैट। ओके, सो इफ यू वांट टू डिफाइन योर जर्नी इन अ वन वर्ड, व्हाट विल बी बिग बॉस जर्नी? हाउ डू आई डिफाइन दैट इन वन वर्ड? I don't have one word, but I would say बहुत ही patent चीज़ है, but I would say I was who I was, or I would call myself a panda because I loved lazing around and I loved doing my own thing before, you know, कि मैं देखती नहीं थी कितने कैमरा है क्या है, मुझे कैमरा के लिए थोड़ा एक्टिव होना पड़ेगा, ये करना पड़ेगा, वो करना पड़ेगा। तो एक्चुअली जो मेरा स्पिरिट एनिमल था पैंडा, मैं एक्चुअली वो थी। मैं एक्चुअली सिर्फ जो मुझे फील होता था वो मैं करती थी। सो आई डू नॉट हैव वन वर्ड फॉर इट, बट आई वुड जस्ट से दैट आई वाज एज रियल एज आई कुड बी। ओके, सो डू यू स्टिल बिलीव योर नॉमिनेशन टास्क वाज नॉट ग्रेट बिकॉज ऑडियंस नीड टू डिसाइड इट, नॉट हाउ इट मेड? सो डू यू स्टिल बिलीव दैट टास्क वाज नॉट ग्रेट? Absolutely, I think I've never like you know denied this because I feel कि ये show reality shows बनते हैं audience के लिए, and वो power सिर्फ और सिर्फ audience के पास होना चाहिए कि वो किसे देखना चाहते हैं किसे नहीं। So yeah, it was pretty unfair, but nevertheless I really got a lot of love. Okay, so talking about your journey, the सबसे ज़्यादा close आप जय सर के साथ थे और जय सर ने भी आपका नाम लिया था, then Karan also took your name. In fact the whole house took your name. सबसे ज़्यादा डिसअपॉइंट तो मैं बिग बॉस से हुई हूँ कि उन्होंने ये पार दिया किसी को, एंड यू नो वॉट दे एवरीबडी यूज टू फील दैट आई एम टू क्वाइट और आई एम टू लेस ड्रामेटिक फॉर द हाउस बिकॉज यू नीड अ लिटिल लाउड पर्सनैलिटी, यू नीड समबडी हु हैज़ यू नो लाइक लिटरली ओपिनियंस फॉर एवरी थिंग एंड हुज़ आउट देयर टू फाइट फॉर एवरी थिंग। आई मीन देयर इज़ नथिंग रॉन्ग इन दैट, बट मैं थोड़ी सी लेजी हूँ, चिल हूँ, आई लाइक टू यू नो समटाइम्स लेट गो थिंग्स, आई डोंट लाइक टू क्रिएट फास अबाउट एवरी थिंग। सो येस माई फ्रेंड्स यूज टू टेल मी बिफोर इवन द नॉमिनेशंस दैट तू थोड़ा कुछ कर, यू नो थोड़ी एक्टिव हो जा, ये हो जा, वो हो जा, बट यू नो नेवरदलेस आई थिंक आई वॉज हैप्पी विद माई जर्नी बिकॉज कहीं ना कहीं आई जस्ट गॉट लव फॉर हु आई वॉज। ओके, सो
Okay, so after you were inside the house, you were talking about Tejran, Karan and Tejasvi. So बहुत सारे लोग हैं वो अभी भी कहते हैं कि वो लोग फेक कर रहे हैं, वो लोग गेम के लिए कर रहे हैं, अपना लव एंगल गेम के लिए कर रहे हैं. क्या आपको लगता है, क्योंकि आप स्पेशली वो घर पे रह चुकी हो, काफ़ी दिन उनके साथ बिता चुके हो, तो आपको क्या लगता है कि वो फेक है क्या, वो रियल है? कुछ तो लोग कहेंगे, लोगों का काम है कहना, आपका काम है वो करना जो आपको सही लगता है. सो आई थिंक इवन वट एवर द पीपल फील, आई डू नॉट हैव एनी एनर्जी टू रिएक्ट ऑन दैट, बिकॉज आई फील के कुछ लोगों को अच्छा लगेगा जो मैंने पहना है, कुछ लोगों को नहीं अच्छा लगेगा जो मैंने पहना है. तो ये वही चीज़ है फॉर तेजरन ऑल्सो, फ्यू पीपल वुड लाइक इट, फ्यू पीपल वॉन्ट, एंड दैट्स कम्प्लीटली ओके. ऑल आई रिक्वेस्ट फ्रॉम द ऑडियंस इज डू नॉट स्प्रेड नेगेटिविटी, यू नो, फॉर समबडी. डू नॉट स्प्रेड हेटरेड फॉर समबडी. इफ यू डोंट लाइक इट, यू डोंट लाइक इट, बट डोंट यू नो स्प्रेड टू मच ऑफ हेट फॉर एनीथिंग. सी करण, उमर एंड तेजस्वी, आई सी कोई भी उनमें से एक. Thank you so much, ma'am. Thank you. Thank you so much. Yeah.